जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, इसका बरामदा एरिया हम ग्लास से कवर कर दिए हैं। उसके बाद स्टेयर पे बीट कटिंग डाल के यहाँ पे हम टफन ग्लास को यूज किए हुए हैं। रूफ कटिंग है, नीचे से इसका डिजाइनिंग है पार्किंग का। ये बाउंड्री वाल का डिजाइनिंग हुआ है। ये आपका ऊपर टफन ग्लास लगा हुआ है, रेलिंग में टफन कटिंग रूफ में किया गया है। उससे आपका रोशनी प्लस वाइब्रेट होता है। स्टेयर का सारा कटिंग किया